السلام عليكم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، برادران اسلام، بحیثیت مسلمان ہونے کے ہم میں سے ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ اسلام پہ جیے، اسلام پہ مرے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ہونے کی خصوصی نسبت سے ہر کوئی آدمی یہ بھی چاہتا ہے، ہر کوئی مسلمان، اور اگر نہیں چاہتا تو اس کو چاہنا چاہیے کہ دوسرے انسانوں میں دین کی محنت ہو، تاکہ وہ بھی اس دین سے واقف ہوں اور اس امانت کے حامل ہوں، اس امانت کو لیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے دین میں کامیابی رکھی ہے، نجات دین کے ساتھ وابستہ ہے. کیسے باشد جس کے پاس دین اسلام ہوگا اسے نجات ملے گی، اور جس کے پاس دین اسلام نہیں ہوگا اسے نجات نہیں ملے گی. صحیح مذہب کو اختیار کیے بغیر کوئی کتنا ہی پائس ہو جائے، کوئی کتنا ہی اچھے اخلاق والا ہو جائے، کوئی کتنا ہی اصولی آدمی ہو، کوئی کتنا ہی مخلوق پر رحم کرنے والا اور خرچ کرنے والا ہو، جو شرط اول ہے کسی بات کو قبول کرنے کی اللہ کے پاس، وہ ایمان ہے. اس لیے وہ چیز نفع نہیں دے گی اس کو. اور احادیث مبارکہ میں غور کرنے سے معلوم ہوتا ہے کہ ایسے لوگوں کا نفع دنیا میں ان کو دے دیا جاتا ہے، کیونکہ بہرحال اچھے کام کا اچھا رزلٹ ہے، اچھے کام کا اچھا نتیجہ ہے. آخرت میں کسی بھی کام کے نتیجہ خیز ہونے کے لیے ایمان شرط ہے. تو اگر ایمان کے بغیر کوئی آدمی اس دنیا میں بھلائی کرے گا تو اس کو اسی دنیا میں نمٹایا جائے گا، اس کو اس کا بدلہ دے دیا جائے گا. مگر جس کو نجات کہتے ہیں، آخرت میں عذاب سے بچنا، وہ تو دین اسلام کے ساتھ ہے. اس لیے ہر مسلمان یہ چاہتا ہے کہ دین اسلام پھیلے اور پوری انسانیت جو ہے نا وہ اس کو قبول کرے، اور پورے مسلمان جو ہے نا وہ اس پر عمل کریں. ہر مسلمان کو یہ چاہنا چاہیے. اب یہاں میرے دوستو بھائیو، یہ تھوڑا سا سمجھنا ہوتا ہے، طے کرنا ہوتا ہے کہ دین اسلام ہم میں یا دوسروں میں آنے کی ترتیب کیا ہوتی ہے، کیسے آئے گا وہ. ہمارے جو مسلمان بھائی پوری دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں، اور پوری دنیا کا مسلمان ایک ہی ہوتا ہے، انما المؤمنون اخوة، مسلمان بھائی بھائی ہیں، جیسے پوری دنیا کا کافر ایک ہی ہوتا ہے، الکفر ملت الواحدہ، پوری دنیا کا کافر ایک ہی ہوتا ہے اور پوری دنیا کا مسلمان بھی ایک ہی ہوتا ہے. نہ سمجھے کوئی تو اس کی اپنی ہی بات، لیکن عقیدے کے اعتبار سے مذہبی اللہ کی طرف سے جو تقسیم ہے وہ اس طرح کی ہے. تو جو پوری دنیا میں مسلمان بھائی ہیں اور ان میں دین سے بہت زیادہ دوری ہے، اتنی زیادہ دوری ہے کہ ان کو دین کی بنیادی باتیں نہیں معلوم ہیں، ان میں کام ہونے کا مسئلہ ہوتا ہے. ہمارے اپنے گھریلو زندگی میں، ہماری فیملی میں، ہمارے خاندان میں، پورے
और हमारे अपने अतराफ में जो मुसलमान भाई हैं, एक बड़ी तादाद को हम जानते हैं कि हमको उनके मुकाबले में जो कुछ अल्लाह ने फिक्र दी है वो निस्बतन थोड़ी ज्यादा मालूम होती है। दीनदार कौन है वो तो अल्लाह को मालूम है, लेकिन दीन की सूरत किसके पास ज्यादा है वो हुक्म लगाया जा सकता है, क्योंकि दीनदार हकीकी जो है वो अल्लाह के मुकर्रब होने का नाम है। मजहब इस्लाम में आकर, फोल्डर में आकर, वो तो अल्लाह को ही मालूम है। कोई आदमी जाहिरन बहुत ज्यादा दीनदार नहीं रहता लेकिन बातिनन बहुत दीनदार होता है। कोई आदमी जाहिरन बहुत दीनदार होता है लेकिन बातिनन ज्यादा दीनदार नहीं होता, तो अल्लाह ही को मालूम है। लेकिन जाहिर के एतबार से जो चीज देखी जाती है वो ये होती है कि आदमी जाहिरी तौर पर मस्जिद को आता जाता है, नमाजों का पाबंद है, हलाल हराम की तमीज करता है, दीन की फिक्र है, दीन के कामों में हिस्सा लेता है, खैर खैरात करता है, तिलावत करता है, जिक्र करता है, सुन्नत की इत्तबा करता है वगैरह वगैरह। उससे हुक्म लगाया जाता है कि भाई ये ज्यादा दीनदार है ये कम दीनदार है। इसलिए मेरे दोस्तों बहैसियत मजमूई पूरी दुनिया के मुसलमानों पर जो काम की तरतीब है वो समझने की होती है। भाई दीन का काम करना चाहिए तो तरतीब क्या है, तरीकेकार क्या है। तो मेरे दोस्तों भाइयों, तब सबसे पहला जो मरहला होता है अपने लिए, अपने बच्चों के लिए, अपनी फैमिली के लिए, अपने ख्वातीन के लिए और जो गुनहगार मुसलमान हैं उनके लिए, वो है तलब और शौक आने का, दीन के ऊपर चलने का एक शौक पैदा हो, एक तलब पैदा हो, जरूरत का एहसास हो कि हाँ ऐसा होना चाहिए और चाहत बने। इनकी गाड़ी है, अच्छा देख लो भाई किसकी है। अच्छा उनको बोलो कि बंद हो गई बोल के न रखे, फिर बजेगी, बहुत करीब हो गई शायद दीवार से। दीन की जो चाहत है, जो दीन की तलब है, उसमें एक दो मरहले हैं। फिर एक मरहला है कि सबमिट होकर अपने आप को, अपनी राय को, अपनी ख्वाहिश को फना करके दीन को लेने का जज्बा, और एक यह है कि जो अपनी दुनियावी जिंदगी है उसको एडजस्ट करते हुए उन सब चीजों के साथ दीन को लेने का जज्बा। अपने जज्बात और ख्वाहिशात को और अपनी आदतों को साथ लेकर दीन पर चलने का जो जज्बा होता है वो जज्बा दीन की तलब और ख्वाहिश का मोतबर नहीं होता है, वो सही नहीं है, वो चलने भी नहीं देगा, वो नहीं चलने दे सकता, उसमें दीन पर आता नहीं बंदा। एक ऐसा जज्बा चाहिए होता है कि जिसमें आदमी इस हिम्मत पर आए कि मुझे अपनी ख्वाहिश को छोड़ना पड़े छोड़ूंगा, अपनी मर्जी के खिलाफ करना पड़े करूंगा, वो लेवल का आदमी को शौक चाहिए, उसकी वो लेवल की तलब चाहिए होती है। तो पहला मरहला तरबियत में शौक पैदा करने का, तलब पैदा करने का होता है, और उसका तरीका अल्लाह ताला की आजमत और बड़ाई उसको ध्यान में रखना, अपनी दुनिया में आने के मकसद को ध्यान में रखना, अपनी जिंदगी के अंजाम को ध्यान में रखना, उस पर मेहनत करनी पड़ती है। ध्यान में रखने से मुराद उसका एक काम होता है पूरा। पहले मरहले में तलब होती है, चाहत होती है, और दूसरे मरहले में इल्म होता है। आपको पता हो, मुझे पता हो कि दीन है क्या, वजह उसकी है कि वो पूरी जिंदगी पर हावी है, जिंदगी के सब शोबों में, सब लाइनों में पहुंचा हुआ है वो। जैसे इंसान के जिस्म के अंदर खून सारी रगों में, सारी जगहों पे पहुंचता, जिंदगी के सारे शोबों में दीन पहुंचा हुआ है। जितने शोबों में कमी होगी और जिस शोबे में जितनी कमी होगी दीन में उतनी कमी है, और ये दीन में कमी जब होती है जब आदमी इकरार करे कि होना चाहिए मगर नहीं हो रही, और अगर इनकार करे कि नहीं मैं इस शोबे में दीन को मानता ही नहीं, तो फिर वो दीन में ही नहीं होता है, क्योंकि वो कुरान पाक की आयत का इनकार कर रहा है कि दीन मुकम्मल नहीं है। तो दीन का इल्म होता है दूसरे मरहले में, उसको जानना होता है, और जानने के अंदर फिर दो हिस्से होते हैं, अपने से मुताल्लिक सारी चीजों को जानना,
ظاہر کو، باطن کو، اندرون کو، دل کو، دل کی تفصیلات کو، نفس کو، نفس کی تفصیلات کو، ظاہری فقہ کو، باطنی فقہ کو، معاشرت کے مسائل کو، معاملات کے مسائل کو، اخلاق کے مسائل کو، عبادات کے مسائل کو، عقیدوں کو پورے اور عبادتوں کے سارے شعبوں کو، ایک علم ہے یہ. اس کے بغیر کوئی آدمی دین پہ چل نہیں سکتا. علم جو ہے وہ عمل کا امام ہوتا ہے. علم آپ کے پاس میں زندہ ہے تو مذہب زندہ ہے، علم زندہ نہیں ہے تو مذہب زندہ نہیں ہے. علم اگر زندہ نہ ہو تو مذہب زندہ نہیں رہتا. علم زندہ نہ ہو تو مذہب کے نام پر غلط رسم و رواج اور بدعت و خرافات زندہ رہتے ہیں. خرافات اور بدعت پر چلنے والا مذہب پر ہی چلنے کی خواہش رکھتا ہے. مسئلہ وہ ہے وہاں پہ جو لوگوں کو کنفیوژن ہوتا ہے وہ یہ ہے، اے بھائی وہ بیچارہ نیک نیتی سے کر رہا ہے کام، یہ ایسے ہی ہے جیسے اخلاص کے ساتھ میں دوا سمجھ کے زہر کھانا. بہت مخلص ہے بیچارہ، بالکل پیور ہے، کوئی گڑبڑ نہیں ہے، لیکن دوا سمجھ کے زہر کھا رہا ہے. دوا تو ہوتی نہیں، وہ تو زہر ہی ہے. عمل کی آدمی کے اندر طلب ہو تھوڑی، اور عمل کرنا چاہے لیکن علم نہ ہو تو پھر وہ مذہب نہیں ہوگا. مذہب کے نام کی کچھ چیزیں ہوں گی، اسی کو شریعت میں خرافات کہتے ہیں، بدعات کہتے ہیں، رسو غلط رسوم کہتے ہیں، وہ چیز ہوتی ہے، پھر وہ مذہب نہیں رہتا. اسی لیے سب سے زیادہ اہمیت اسلام میں علم کو زندہ رکھنے کی اور علماء کو زندہ رکھنے کی ہوتی ہے، کہ ہر وقت کمیونٹی میں ہر وقت علماء آپ کے تیار ہوتے رہیں کنٹینیو، تو پھر آپ کے سوسائٹی، آپ کی کمیونٹی میں علم زندہ رہے گا. چونکہ علم عالم سے زندہ رہتا ہے، کتاب سے نہیں رہتا زندہ. کتاب میں تو کچھ بھی الٹ پلٹ کبھی بھی کر لے سکتے آپ. چار آدمیوں کو ایک کتاب دے کے چار مطلب نکالو بولے تو چاروں چار مطلب آسانی سے نکال سکتے ہیں، کوئی مشکل نہیں ہوتا. کتاب کے مطلب کو آگے پیچھے کر دینا اپنے دماغ سے. تیسرا مرحلہ میرے دوستو ہوتا ہے تربیت کا، کہ اس علم کے مطابق آدمی عمل کرے، اس پر اپنے آپ کو لائے. پھر اس کے دو حصے ہوتے ہیں، ایک وہ جو نظر آتا ہے، قاعدے قانون میں آتا ہے، دکھے آ جاتا ہے، اور ایک حصہ وہ ہوتا ہے کہ جو آدمی کو کہ ان سائڈ سے تعلق رکھتا ہے، نظر نہیں آتا، دکھے نہیں آتا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ذمہ داری قرآن پاک میں بیان کی گئی ہے کہ آپ کو ہم نے بھیجا تو کن چیزوں کے ساتھ میں بھیجا، کس چیز کے ساتھ میں بھیجا، اس میں ان تفصیلات کو بیان کیا گیا ہے. آپ یہ بھی کرتے تھے، یہ بھی کرتے تھے، یہ بھی کرتے تھے، یہ بھی کرتے تھے، یہ ترتیب ہے اس کی. اسی لیے بعض مرتبہ یہ کوشچن ہوتا ہے کہ بھئی کون سا اہم ہے، کیا کرنا، یہ کرنا کیا وہ کرنا، پوچھتے ہیں بعض لوگ. اس کو علماء نے فرمایا کہ یہ بالکل ایسے ہی مثال ہے. تو کوئی آدمی کہنے لگے کون سا افضل ہے، کھانا کھانا کیا پانی پینا؟ پانی کی جگہ پانی افضل ہے، کھانے کی جگہ کھانا افضل ہے. عبادات میں کون سے افضل ہیں بھائی؟ سب اپنی جگہ پر افضل ہیں. جب سال بھر ہو جائیں گا مال کے اوپر تو یہ تھوڑی بولیں گے کہ بھائی نماز زیادہ اہم ہے، زکات تھوڑی اہم ہے، روزہ تھوڑی زیادہ اہم ہے، زکات زیادہ اہم ہے. زکات زیادہ اہم ہے بھائی، لوگوں بھوک مری ہو رہی ہے لوگوں میں، روزے کا کیا ہے، چلتا نہیں چلتا، ایسا بولتے ہیں. نہیں ہوتا ایسا. موقع مائل کی چیز ہوتی ہے. فی نفسی ہی مرتبے کے اعتبار سے دیکھا جائے تو وہ حکم الگ لگتا ہے، لیکن مشغولیت کے اعتبار سے حکم ایسا نہیں لگتا. مشغولیت کے اعتبار سے ترتیب البتہ ہوتی ہے. جہاں جس طرح کی ضرورت ہو جاتی ہے وہاں اس طرح کی اہمیت ہو جاتی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز یہ تھا کہ جب روزے کی اہمیت بیان فرماتے تو ایسا لگتا پورے دین میں سب سے زیادہ روزہ ہم ہے. جب نماز کی اہمیت بیان فرماتے تو ایسا لگتا کہ پورے دین میں نماز سب سے زیادہ اہم ہے. جب آپ ماں باپ کی خدمت کی اہمیت بتاتے تو آپ ایسا اندازہ لگتا تھا کہ کچھ بھی نہیں ہے، سب سے زیادہ ماں باپ کی خدمت اہم ہے. جب آپ دین کی خدمت کی، دین کی محنت کی اہمیت بتاتے تو ایسا لگتا سب ہے چاہے یہ سب سے زیادہ اہم ہے. آپ کا ایک انداز تھا تربیت کا یہ، کیونکہ دوسری چیز کی اہمیت بتائی جا چکی ہے، اب اس کی ویسی بتانا ہوتا ہے. اخلاق کی بتاتے کبھی، صفات کی بتاتے کبھی، صفات میں سے کسی ایک صفت کی بتاتے کبھی.
आपका ये अंदाज अहादीस मुबारका में बाद आपका गुफ्तगु के इस अंदाज पर बहस है, बहुत लंबी चौड़ी बहस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस तरह के उसलूब का और इरशाद का क्या मतलब है, क्या मफहूम होता है उसका, वही तफसीलात उलमा ने लिखी है। इस पस मंजर में मेरे दोस्तों में जो बात अर्ज करना चाहता, आज असल में तबलीग के ऊपर बात करने का इरादा था। इस पस मंजर में मैं ये कहना चाह रहा था कि हम सबको दीन की मेहनत के लिए कुछ न कुछ करते रहना पड़ेगा और इन सब चीजों में हिस्सा लेना पड़ेगा, और उसमें दीन की मेहनत में दीन की तलब और शौक पैदा करने के लिए दूसरों में भी और अपने में भी। मारूफ तरीका पूरी दुनिया में इस वक्त जो चला हुआ है वो तबलीग के नाम से है। आलिम होने की हैसियत से ये तो नहीं बोलते कि यही सब कुछ होता है, ये बोलना आमतौर पर इल्म की बात नहीं होती, वो जहालत की बात होती है, जाहिल बोला करते हैं। इस तरह आलिम को नहीं देखेंगे आप कभी, यही का लफ्ज नहीं होता। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जितनी चीजें लाए हैं सब होते हैं, एक का इस बात करके एक का इनकार नहीं होता, मगर यह है कि ये इसकी एक अहमियत है। हुजूर के जमाने में यह किस्सा था कि जिस मुसलमान को दावत दी जाती और वो इस्लाम में आ जाता, फिर उसको दावत देना नहीं पड़ता था। एक मर्तबा के बाद दोबारा उस पर मेहनत इस लाइन में करना नहीं रहता था, अब दूसरी लाइन शुरू हो जाती थी उसके लिए। हमारे जमाने में तो यह है कि पैदा हो गए हैं मुसलमान, को इरादी तौर पर तो कबूल नहीं किया था, सोच विचार के साथ फैसला करके उसमें ग्रोथ हो गए, उसमें बड़े हो गए, एक पूरी की पूरी उम्मत यहां से वहां तक फैली हुई है। अब उनको कुछ तलब ही नहीं है, उसकी अहमियत ही नहीं रही, या है लेकिन जिस अंदाज से हमारी तरबियत हमारे घरों में हमारी फैमिलीज में हुई है वो अंदाज ऐसा था कि वहां दीन की पुख्तगी नहीं थी। एक चीज है एक चीज नहीं है, एक चीज है एक चीज नहीं है, एक कदर है एक कदर नहीं है, नमाज पढ़ लिया तो रोजा छोड़ दिया, रोजा रख लिया तो ज़कात छोड़ दी, ऐसा था। ये कर लिया तो वो नहीं कर लिया, नमाजों के अंदर कोई नमाज पढ़ ली कोई नमाज छोड़ दी, मतलब वैसी अहमियत नहीं थी। जितना दीन घरों में था उतना उन्होंने औलाद को दिया, जितना नहीं था उन्होंने उतना नहीं दिया। तो धीरे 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 शर तो जल्दी फैलता है, खैर देर में फैलता है, शर का गलबा हो गया। अब ऐसी सूरत हाल में एक मेहनत मुसलसिल उम्मत मुस्लिमा को करनी होती है, और उसमें सबसे आसान सबसे सहल सबसे अवेलेबल मुयस्सर भी है और आसान भी है, हर कोई कर सकता है, तरतीब ऐसी बनी हुई है उसकी, और नफा बख्श बहुत ज्यादा है, वो है जमातों में वक्त लगाना, खुरूज करना, कि अपने माहौल से निकलकर अच्छे माहौल में रहना, मस्जिद वाले माहौल में रहना। और सारे जाहिरे के सब यहां से वहां तक एक से एक बिगड़े हुए हैं, तो वहां मस्जिद वाले माहौल में अपनी मर्जी के काम नहीं करना बल्कि डिसाइडेड काम करना, तालीम करना, लोगों से मुलाकात करना, इबादत करना, आपस में खिदमत करना, अखलाक से रहना, काम वो करना जो दिया गया है, और निकलना उस माहौल वहां रहना, निकल के जिस माहौल में रहने से आदमी दीन पे नहीं चल सक रहा है, दो वजह से नहीं चल सकता, एक आदत नहीं होने से नहीं चल सकता कि रूटीन बना हुआ है, और दूसरे इतना टाइम नहीं होता कि संजीदगी से सोच के आदमी कुछ कर सके, दूसरे काम लग जाते हैं, दूसरी मशगूलियत आ जाती। बरखिलाफ उसके जब आदमी वक्त फारिग कर लेता है थोड़ा सा, तो उस फारिगशुदा वक्त में यह बात होती है कि आदमी को फुर्सत होती है, सोचता है संजीदगी से और यकसुई से बैठने की सूरत में कलामुल्लाह कलामुर रसूल काल अल्लाह काल रसूल उसके जो है गोश गुजार होता है, उसके दिल में उतरता है, वो सोचने पे मजबूर होता है, वो कुछ देखता है मस्जिद वाले माहौल के अंदर, कुछ रूहानियत महसूस करता है, कुछ सुकून महसूस करता है, एक बरकत और अनवारात महसूस होते हैं उसको ईमान के, उसकी वजह से तासुर उसका बढ़ना शुरू होता है। इसलिए जरूरत पड़ती है कि घर से निकलकर घर के माहौल से निकलकर आदमी थोड़ा वक्त अल्लाह के रास्ते में निकाले और काम वो करे जो दिए गए, और उन्वान बनाए लोगों को दीन, लोगों में दीन की मेहनत का, कि लोगों में दीन की मेहनत हो रही हो, हालांकि हो रही है उसकी अपने ऊपर वो, लेकिन वो लोगों में भी हो रही होती है, मैदान दूसरों का होता है, जात अपनी होती है, ये बहुत जरूरी है। वजह उसकी यह है मेरे दोस्तों कि जो मुसलमान दीन की तरफ मुतवज्जे हैं वो भी उस तरह मुतवज्जे हैं जैसे मैंने दो किस्में की है बताई आपको, वो ऐसी तलब है कि उस तलब के साथ में आदमी चलता नहीं पूरी तरह से, और एक बड़ा तबका वो है जिसमें दोनों किस्मों में से कोई किस्म ही नहीं पाई जाती। अब मुसलमानों के अंदर दीनी शोर आए दीनी फहम आए तो कैसा आए, तलब भी नहीं है। इसका मतलब ये तलब नहीं होने का मतलब ये होता है कि न कोई इस लाइन का लिटरेचर पढ़ेंगे, न कोई स्पीच सुनेंगे,
न खुद से जो है ना कुछ तहकीक और रिसर्च करेंगे। तलब नहीं होने का ये मतलब होता है कि आपको हजारों नहीं करोड़ों में ऐसे मुसलमान मिलेगा जो उम्र गुजर गई उसने आज तक एक मरतबा भी दीन के नाम पे कोई लेक्चर नहीं सुना है, कोई मजलिस अटेंड नहीं की है, कोई वाज नहीं सुना है, कोई किताब नहीं पढ़ी है। आपको 1,000, 2,000, 2 लाख नहीं करोड़ों मुसलमान हाथ पकड़ के बताए जा सकते हैं। ये कहां से बोलते हैं? ये तबलीग वाले इसलिए बोलते हैं कि उनको अमलन अंदाजा है घूम फिर के देखने से। उनमें भी काम की जरूरत होती है, अपने में भी काम की जरूरत होती है। इसलिए मेरे दोस्तों ये काम होना है और होते रहना है कि हम अल्लाह के रास्ते में वक्त लगाते रहें, तबलीग में निकलते रहें, जमात में जाते रहें। हाँ ये है कि अपने अपनी विसात के एतबार से, अपनी अपनी हिम्मत के एतबार से, उन लोगों के बनाए हुए पूरे प्रोग्राम को अगर हम कबूल नहीं कर सकते तो जितना कबूल कर सकते हैं उतना। भाई उनका अब निजाम है कि भाई तरबियत अगर आप चाहते हैं वाकई तो ये पूरा सिलेबस बना हुआ है, पूरा कोर्स लीजिए आप। ठीक है, हमारे पास उतनी हिम्मत नहीं है, जब हिम्मत होगी तो देखा जाएगा, जितनी है उतने में तो आदमी लगे। मेरे दोस्तों अगर दीन की मेहनत को अपना हिस्सा दीन की मेहनत में हिस्सा लेंगे तो इस मुल्क में रहना जायज है, वरना इस मुल्क में रहना हराम है। जाओ अपने मुल्कों को, इस मुल्क में रहना है, डॉलर भी बनाना है तो दीन का भी काम करना पड़ेगा, सर्विस देनी पड़ेगी इस्लाम के लिए भी, और पुरअमन सर्विस देनी है, पुरतशद्दुद सर्विस नहीं देनी है। जिस दीन की दावत की मेहनत हम कर रहे हैं वो पुरअमन ही है, वो तो अपने ही सर्कल में होता है और काम का तरीका भी ऐसा है, बात भी ऐसी है, उसमें तो मुमानात है किसी ऐसी बात को करने की भी जिसमें डिस्कस करने की नौबत आ जाए। क्योंकि जिस चीज में डिस्कस नहीं है उम्मत मुस्लिमा में वो चंद ही चीजें हैं कि उसे जाहिल से जाहिल, आलिम से आलिम, सबको पता है कि नमाज क्या है, इल्म क्या है, अखलाक क्या है, अखलास क्या है, सबको पता है, बुनियादी वैसी है उसकी। और मना भी होता है कि भाई पॉलिटिक्स की बात नहीं करना, मसाइल की बात नहीं करना, मसाइल में भी झगड़े, पॉलिटिक्स में भी झगड़े, ओपिनियन अलग अलग है, पंचायत होगी, फड्डे होंगे, तो इसमें ये तो पूरा मन है। इसलिए मेरे दोस्तों इस मुल्क में दीन की मेहनत करने का अल्लाह पाक ने जो मौका हमें अता फरमाया है चांस है और जरूरी भी है और फर्ज भी है। इसलिए इल्म भी हासिल करना है, अमल करने के लिए ट्रेनिंग और तरबियत भी लेनी है, इल्म के जो लोग माहिर हैं उनसे भी रुजू रहना है, अमल के जो लोग वाकिफकार हैं उनसे भी रुजू रहना है, और दीन की तलब अपने अंदर लाने के लिए, दीन का शौक पैदा करने के लिए अपनों में और परायों में दीन की मेहनत भी करनी है। और शौक पैदा करने के लिए ही नहीं बल्कि वो जरूरत भी एक दूसरी है उसमें, शौक एक हिस्सा है उसका और दूसरों की जरूरत दूसरा हिस्सा है उसका। बाज मरतबा ये है कि हमको तो शौक हो गया माशाल्लाह, हमारी कोई नमाज नहीं छूटती, हम सुन्नत की इत्तेबा करते हैं, अल्लाह का शुक्र है, हम हलाल हराम का फर्क करते हैं, दीनदारी है, जो कुछ भी हम समझते हैं अपने हिसाब से ये जायज है ये नाजायज है पूरी एहतियात बरतते हैं, जो मसले में शक शुबा होता है उलमा से पूछ लेते हैं। बहुत मरतबा लोगों को मुझे और आपको ये ख्याल हो सकता है कि भाई बहसियत मजमू तो अल्लाह पाक ने करम किया है कि हम दीन पर चल रहे हैं, नहीं दूसरों की जरूरत है, उनको कौन बोलने वाला है, उनको कौन बताने वाला है, उन तक कैसे रीच होगी, उन तक कैसे पहुंच होगी, उनको कौन समझाएगा, जरूरत है उम्मत मुस्लिमा की। इसलिए मेरे दोस्तों तरतीब अलग होती है लेकिन काम करना होता है सारा, चूंकि सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सारे काम किए, और इंसानी तरबियत की तरतीब यही, आपको पहले तलब दावत देनी होगी, शौक पैदा करना होगा, उसके बाद उसको इल्म से आशना करना होगा, उसके बाद उसको अमल कराना होगा, उसमें सहूलतें पैदा करना और उसकी तदाबीर बताना होगा। इन तीनों के बगैर दीन वजूद में नहीं आए, और इसी वजह से ये तीनों शोबे दीन के अहम तरीन है। लेकिन मुझे और आपके अंदर और उम्मत मुस्लिमा के उमूम में तलब नहीं है, इसलिए ये जरूरी है कि उनमें मुझ में एक शौक आए, एक माहौल आए, एक गर्मी आए, एक चाहत आ जाए दीन पर चलने की, सुन्नतों से प्यार की, किसी मलामत करने वाले की मलामत की परवाह न हो, किसी शर्माने वाले से शर्म ना आए। दीन पर चलने वाले इसको हमेशा शर्माया जाता है और उसका मजाक उड़ाया जाता है। कुरान करीम में यह है कि दीन पर चलने वाले को नहीं, दीन के पैगंबर के साथ हमेशा होता है, दीन के पैगंबर के साथ हमेशा यह हुआ है। मायातीहिम रसूलिन इल्ला कानू बिही यस्तहज़िऊन, कोई रसूल इनके पास में नहीं आया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले, उन्हें मतलब हुजूर को यह तसल्ली दी जा रही है कि आपसे पहले जितने भी आए आपके साथ में भी यही हो रहा है। इल्ला कानू बिही यस्तहज़िऊन, मगर उनका मजाक उड़ाया गया है।
तो इसका मतलब यह है कि कुछ मामला ऐसा बनाया हुआ है उन्होंने दुनिया चंद रोजा का कि वहां दीन वालों के साथ में ये सिलसिला रहे। अब अगर आदमी मजाक उड़ाने की वजह से दीन से शर्मा जाए, दीन पर अमल न करे, झिझक जाए, रुक जाए, ये कोई दीन होगा? फिर इतनी भी हिम्मत नहीं है आदमी में? नहीं भाई, थोड़ी सी हिम्मत करनी पड़ेगी आपको। दीन तो मुजाहिदे का नाम है, कुर्बानी का नाम है, बर्दाश्त का नाम है, सब्र का नाम है, मगर वो एक तलब, एक लम्हा, एक मरहला होता है कि उस दर्जे में हिम्मत आती है कि आदमी परवाह नहीं करता। बहुत से लोग प्लेन में नमाज नहीं पढ़ते, इस वजह से कि वो लोग इजाजत नहीं देते। उसमें 50% वो होते हैं कि उनको शर्म आती है, लोगों के सामने लोग क्या बोलेंगे। आप इजाजत लेके देखो, दे देते, मौका महल से लेना पड़ता है। वो बेचारे जब खाना सप्लाई कर रहे हैं, आप कहने मुझे नमाज पढ़नी, वो तो नहीं देंगे। फिर एक अंदाज होता है, एक मौका होता है, बोलने का भी एक तरीका होता है कि भाई थोड़ा सा मैं अपनी प्रेयर कर लूं। मैंने हाँ जरूर कर लीजिए, जा लीजिए, अल्लाह का शुक्र है। कभी जाना आना होता ही है, कभी रोका नहीं जाता। शर्म है, ट्रेन में नमाज नहीं पढ़ते, शर्म है। अरे भाई सीट पे पढ़ लो, फतवे है। हम मुझे कई मर्तबा फतवे मिलते रहते हैं, नहीं इतना खड़े होकर पढ़ने का, आप बैठ के पढ़ लीजिए। लोग भाई तू मुफ्ती है क्या? नमाज ना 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 ट्रेन में नमाज होती बैठ के, ना प्लेन में नमाज होती बैठ के। प्लेन में अगर इजाजत नहीं दी गई तो आपको बैठ के नमाज पढ़ लेनी है, फिर घर आके पूरी पढ़नी है, खजा करनी है। और अगर और इजाजत मांगनी है, इजाजत शर्माना और इजाजत नहीं मांगना ऐसा नहीं है। स्टेशनों पे, ट्रेन में, प्लेन में नमाज क्यों नहीं पढ़ते हैं? और बहुत सी चीजों में जो शर्म आती है बोलने की जरूरत नहीं है, क्यों शर्मा रहे हैं? इस वजह से शर्मा रहे हैं कि वो दीन पर चलने की हिम्मत और जुरत नहीं है। और वो उसके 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 यानी उस वक्त में जो रिएक्शन किसी और का हो सकता है, किसी की बदतमीजी हो सकती है, उसको झेलने और वो बेइज्जती को सहारने को तबीयत नहीं मानती है। अल्लाह के लिए क्या इज्जत और क्या बेइज्जती? अल्लाह के लिए, अल्लाह के सामने सिजदा कर रहे हैं तो इज्जत कर रहे हैं या बेइज्जती कर रहे हैं? अपनी अपने आप को बेइज्जत करने का नाम ही इबादत है भाई। अल्लाह की इज्जत जाहिर करने के लिए अपने को बेइज्जत करने का नाम ही नमाज है। अपने की अपनी जिल्लत को जाहिर करना है, आजिजी को जाहिर करना है। अच्छा वक्त हो गया, सुन्नतें पढ़ लीजिए इंशाल्लाह फिर आगे।